छत पर लगे वाटर हीटर को तोड़ दिया। एक छेद खुल जाने के बाद उस आदमी ने तुरंत वह स्याही निकाली जो उसने पहले से तैयार कर रखी थी। इसे सब वाटर हीटर में डाल दे। फिर अपना असली रंग न दिखाने के लिए उसने स्टिकर को पुनः वाटर हीटर पर लगा दिया। उसने स्टिकर को पुनः वाटर हीटर पर लगा दिया। फिर ऊपरी रखरखाव कार्ड हटा दें। फिर इसे अपने नकली से बदल दें। सचमुच जल्द ही फोन बज उठा। आपके वाटर हीटर की गुणवत्ता कैसी है? सारा आउटपुट सीवेज क्यों है? क्या मैं आपके वाटर हीटर के बारे में पूछ सकता हूं? केवल 2 या 3 साल किसी को देखने के लिए भेजो। लेकिन जब उस आदमी ने दरवाजे की घंटी बजाई, महिला सतर्क हो गई क्योंकि उसका पति शौचालय में मुताई डाल रहा था। अचानक शौचालय से एक अजीब सी आवाज आने लगी। ऐसा पता चला है कि भ्रष्ट अधिकारी प्रतिबंधों से बच निकले। अंततः इमारत से कूदना चुना।